So we have completed talking about the procedure related to the export earlier. Now we have to talk about the procedure related to import. Please understand what we have been talking about in this section is not related to the technical procedure which is given in the Customs Act. Under the Customs Act, the procedure for importing the goods and the procedure for exporting the goods, that's a different thing. What we are talking about here is if we are the businessmen and we want to import something to our country from a place outside India, what all things we are supposed to fulfill? What are the things that we need to consider if we are importing something to our country? All right. So based on that, we are talking about this procedure of import and export. Mind well, till last year when this particular thing used to be printed in the textbook, unhone literally Customs Act ka jo procedure tha, wohi chhap diya tha. And which is not correct. Because you are not going to learn Customs Act at the level of 11. That you'll be learning at your CA final level. If you are doing something like that. So at this point in time, that was not required. And that's why this, the method in which they have presented it now, that's more appropriate and correct. So let's talk about the procedure for importing. Ab jab hum goods export kar rahe the, to us samay pe humko IEC code lena zaruri tha. Import export certificate code, if you remember. Us samay pe humko ye check karna tha ki kaun hamara goods supply kar sakta hai, ya kaun hamare goods le sakta hai and all that. Yahan pe thoda sa reverse procedure hoga. Yahan bhi hume registration karwana compulsory hai. Of course, we are talking about the import related to a business, not import related to an individual. नहीं तो बंदा immediately कहेगा सर मैंने Amazon से मैंने eBay से अमेरिका से कुछ goods मंगाए थे मुझे तो कोई registration करने की जरूरत नहीं पड़ी थी because you had purchased the goods for your personal consumption. In that case, you are not required to do the registration. The IEC registration is required when you are purchasing the goods for use or industrial use is what we call as for purchase in the business. In such case, you will be required to do the registration. Similar, मतलब जैसे IEC हम लोग export के लिए करते हैं, वही IEC हम लोग import के लिए भी use कर सकते हैं. So if you have already registered registered with IEC for export, the same thing will apply for the imports also. बट अगर आपने एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हो और आपको सिर्फ कुछ गुड्स इंपोर्ट करवाने हैं देन इन दैट केस यू विल बी रिक्वायर्ड टू गेट द आईईसी फॉर इंपोर्ट. साथ ही जैसे क्वेश्चन व्हाट इफ वी इंपोर्ट द कार्स फ्रॉम द फॉरेन कंट्रीज. बेटा यहाँ पे देश में इतनी अच्छी अच्छी गाड़ियां बन रही है, तेरे को फॉरेन से क्यों मंगवानी है? मतलब तुझे हमारे देश पे भरोसा नहीं है, तुझे सोमालियाट इम्पोर्ट करें हम लोग? हमारे देश में इतनी अच्छी अच्छी गाड़ियां बनती हैं, तो तुझे बाहर से गाड़ी क्यों मंगवानी क्यों है तेरे को? आखिर क्या जरूरत क्या है तेरे को? सतेज, आई विल पुट यू ऑन द हाईलाइट. वेट एक मिनट, स्पॉटलाइट करने दे, स्पॉटलाइट फॉर एवरीवन. हाँ सतेज बोल. आई वांट टू इंपोर्ट द गुड्स फ्रॉम कार्स फ्रॉम अ फॉरेन कंट्री. इफ आई वांट सम लाइक लग्जरियस कार और प्रीमियम कार, इफ आई वांट इट, सो if can we import that car from foreign country? I want car, to kuch bhi import kar sakta hai, car ki kya baat hai? Okay, tere ko agar Trump saab ko import karna hai, unko bhi kar sakta hai, kyunki bichara abhi wo ye ho gaya, kya kehte hai usko, ab bichara president to raha nahi hai, to wapas apni building bechne ke liye usko idhar aana hi padega. Yes, for your kind information, in Pune Mr. Trump, Donald Trump has bought Trump Towers. Yes, wo apni do buildings bechne ke liye personally aaya tha banda yahan pe. Yeah. When he was not the president, जब वो लॉन्च किया था Trump Towers, at that time he had come personally for selling those two buildings. वो promote करने के लिए he had come personally. सोचो उस समय पे जो लोग उनके साथ में associated थे, वो पंचील builder and all that, वो लोग सोचते होंगे हला ये आगे president बन जाएगा, ये हमको पता ही नहीं था. Anyways, ऐसा भी होता है, not a big deal. So point is, हाँ सतेज, तो यू कैन इंपोर्ट इट, बट द पॉइंट आर्या बोल रही है तू देशद्रोही है. सीधी बात है, तू मतलब देश में इतनी अच्छी अच्छी गाड़ियां बन रही है, तेरे को बाहर से इंपोर्ट करवानी है? अब ऐसा देशद्रोह कर रहा है तू, जिसमें तो टाटा साहब ने अब वो जगवार, लैंड रोवर ऐसी भी कंपनियां ले ली, तो अब तो कुछ बचा ही नहीं. बचा है. हाँ
कैडिलैक कार्स बची है सर अभी, वो नहीं आई इंडिया में। टेस्ला भी बची है सर, टेस्ला भी नहीं आई। हाँ मंगाते मंगाते, रुक जा। ओके साथे, जस्ट जस्ट होप फॉर दैट सिचुएशन दैट यू विल बी हैविंग द टेस्ला शोरूम इन इंडिया। नहीं, व्हाई नॉट टू हैव द थिंकिंग ऑफ दैट काइंड। टेस्ला में ऐसा है क्या जो बाकी गाड़ियों में नहीं है कि तुम लोग ना सिर्फ नाम सुन सुन के खुश हो? दो गाड़ियों में भी वही फीचर्स है जो हमारे देश की गाड़ियों में फीचर्स है। एनीवेज लेट इट बी। अच्छा, टेस्ला में ड्राइवर नहीं लगता है? नहीं, हमारे देश में ऐसी गाड़ी चल भी नहीं सकती है। हमारे देश में बिना ड्राइवर वाली गाड़ी डीसी नहीं चलती, तो बिना ड्राइवर की गाड़ी चलाएगा? मतलब हद हो गई। तो कहां से आते हैं ऐसे लोग, आई डोंट नो। वेल एनीवेज, सही बात है आर्या, बिल्कुल सही बात है। वेल, फुल इलेक्ट्रिक, यहां पे घरों में इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई नहीं है तो कार के लिए इलेक्ट्रिसिटी यूज करेगा। मतलब कैसे सोच कैसे लेते हो तुम लोग? दिस इज वेयर द डिफरेंस इज। इन फैक्ट आई टेल यू, टू बी वेरी फ्रैंक ऑन दिस फ्रंट, हमारे पास फैसिलिटीज हैं इसलिए हमको उनकी वैल्यू नहीं है। और आप जाके देख लो किसी गांव में, किसी टाउन में जहां पे इलेक्ट्रिसिटी आज तक के नहीं पहुंची है, यू विल रियलाइज कि वो लोग पैदल 15-15 किलोमीटर चलने को भी डरते नहीं है। और तुमको किसी दिन कह दिया जाए ना कि तुमको 2 किलोमीटर पैदल चल के जाना पड़ेगा एक जगह से दूसरी जगह, पैदल, और ये क्या होता है? तुमको घर से वो चौक वाली दुकान तक के जाना होता है तो तुम घर से एक्टिवा लेके जाते हो, मुझे मालूम है। ऑल दोज आर स्टेइंग इन द टाउन, फॉर देम दिस इज द सिचुएशन। वो चौक वाली दुकान तक जाने के लिए तुम लोग घर से एक्टिवा लेके जाते हो। यू नेवर, मतलब तुमको तो वो फीलिंग ही नहीं है कि हम लोग पैदल भी चल सकते हैं। किसी दिन अगर किसी ने बोल दिया कि तुमको पैदल इतना घूमना है तो यू विल गेट इनटू अ काइंड ऑफ ओह माय गॉड, ये क्या होता है? नो, एनीवेज, नो सीरियसली यार, मैं सारे लेक्चर्स अभी ऐसे ही लूंगा। आई एम एटलीस्ट एबल टू सी द एक्सप्रेशंस, यू नो आई एम फीलिंग गुड। कुछ लोगों ने अभी भी खुद को छुपा के रखा हुआ है, वो बात अलग है, बट जितने लोग मेरे सामने है ना, मुझे उसमें ही खुशी है सीरियसली। बाकी लोग नहीं भी आए मेरी क्लास में तो भी चलेगा। Mom is agreeing in the background. Huh? She has to. She knows. I am also a parent. I know about this situation very well. And on top of that, I have been into the situation. हमारे पास facilities नहीं थी तो हम लोग इसलिए सब चीजें enjoy करते हैं। आपको ना बचपन से सारी facilities मिली हुई हैं इसलिए ये दिक्कत है। Well, anyways, गलतियां हमारी भी हैं as a parent. तुमको बचपन से इतनी facilities देनी नहीं थी। तुमको आज तक के बोलना चाहिए था, नहीं जहां भी जाना है साइकिल पे घूमो एंड ऑल दैट। हम लोग ही चिंता ज्यादा करते हैं, नहीं यार बेटा थक जाएगा, बेटी परेशान हो जाएगी एंड ऑल दैट। वेल, सो द फर्स्ट थिंग दैट वी हैव टू डू इज द रजिस्ट्रेशन एज वी डिड इन केस ऑफ एक्सपोर्ट, बट नाउ वी हैव टू डू द रजिस्ट्रेशन फॉर इम्पोर्ट। इफ यू हैव, एज आई सेड, इफ यू हैव ऑलरेडी डन द रजिस्ट्रेशन फॉर एक्सपोर्ट, देयर इज नो नीड ऑफ डूइंग द रजिस्ट्रेशन फॉर इम्पोर्ट सेपरेटली। जीएसटी का रजिस्ट्रेशन भी उसी तरह से होता है जैसे आप नॉर्मल जीएसटी का रजिस्ट्रेशन एक बार आपने कर लिया तो चाहे आप इंपोर्ट कराओ एक्सपोर्ट कराओ, यू नीड नॉट डू द जीएसटी रजिस्ट्रेशन अगेन इनटू दैट। देन कम्स द नेगोशिएशन, क्योंकि आप किसी बाहर वाले व्यक्ति से कोई गुड्स खरीद रहे हो तो आपने उसके साथ प्रॉपर निगोशिएट। हम लोग यहाँ सब्जी तरकारी लेने जाते हैं उसके साथ खतरनाक निगोशिएट करते हैं। सामने वाले बंदे को पूछा भैया टोमेटो कैसे दिया, बंदा कहता है 80 रुपए किलो। दिमाग खराब हो गया, टोमेटो पूछ रहा हूँ बेटा, सोने का भाव थोड़ी पूछा तेरे से, 80 रुपया किलो टोमेटो सोने जैसा बेच रहा है तू? दिस इज हाउ वी रिएक्ट ऑन दैट, दिस इज हाउ वी डू द बार्गेनिंग। और फिर उसको बोलते हैं चल ठीक है 40 से लगा ले, 3 किलो दे देना। नहीं नहीं सर 40 रुपया नहीं आएगा, बहुत सस्ता हो गया, इतने में तो मेरा खरीदी भी नहीं है। चल ठीक है 60 रुपए ले ले, बंदा कहता है 70 रुपए से दूंगा, एंड यू डू द फाइनलाइजेशन। हम लोग जब टोमेटो जैसी चीज में, सब्जी तरकारी जैसी चीज में निगोशिएट करते हैं तो जब हम लोग बड़े बड़े कंसाइनमेंट फ्रॉम द फॉरेन कंट्री, इफ वी आर इंपोर्टिंग समथिंग, वी आर एक्सपेक्टेड टू निगोशिएट, वी आर एक्सपेक्टेड टू डील विद देम दैट देयर आर द प्रोडक्ट्स अवेलेबल एट द अदर प्लेसेस आल्सो। यू शुड एटलीस्ट क्रॉस चेक कि ये कहां कहां प्रोडक्ट मिल सकता है और उसके हिसाब से मैंने क्या प्राइस पे करनी चाहिए। Then there is something called as pre-import stage. If you would be referring the text that is written in that,
प्री इंपोर्ट स्टेज, प्री इंपोर्ट मतलब क्या, इंपोर्ट करने के पहले आप तय कर लो, आप ये चेक कर लो कि आप जो गुड मंगाना चाहते हो उसका इंडिया का कोटा खत्म तो नहीं हुआ है. व्हाई? बिकॉज देर आर सर्टन प्रोडक्ट्स वेयर, सर्टन प्रोडक्ट्स नॉट इन ऑल केसेस, देर आर सर्टन प्रोडक्ट्स वेयर इफ यू वॉन्ट टू इम्पोर्ट दोज गुड्स देर इज अ लिमिटेशन टू परचेज दोज प्रोडक्ट्स इन इंडिया. आप एक पर्टिकुलर क्वांटिटी से ज्यादा वो प्रोडक्ट्स खरीद नहीं सकते हो. सो यू हैव टू क्रॉस चेक फर्स्ट वेदर दैट कोटा इज गॉट गेटिंग ओवर, एंड इफ इट इज गेटिंग ओवर यू शुड नॉट परचेज सच काइंड ऑफ प्रोडक्ट, क्योंकि अदरवाइज क्या होगा, आपका वो प्रोडक्ट सामने वाला भेज देगा, आपके कंट्री तक के पहुंच जाएगा, एंड यू विल नॉट बी अलाउड टू क्लियर इट फ्रॉम द कस्टम्स. कस्टम्स वाले वो गुड्स आपके लिए रिलीज करेंगे ही नहीं, मतलब वो वहीं पोर्ट पे पड़े पड़े सड़ जाएगा. दिस हैपेंस विद मेनी ऑफ द प्रोडक्ट्स. फॉर दैट पर्पस यू नीड टू फर्स्ट चेक दैट. सिमिलरली इफ यू आर परचेसिंग द प्रोडक्ट्स लाइक से आर्म्स एम्यूनिशन बंदूक गोली जो खरीदते हैं हम लोग, ये प्रोडक्ट भी हम लोग इंपोर्ट करवा सकते हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम, बट अगेन यू विल बी रिक्वायर्ड टू चेक वेदर यू हैव गॉट द परमिशन टू परचेस सच काइंड ऑफ प्रोडक्ट एंड वेदर the given quantity can be purchased or not. Then foreign exchange clearance, जब आप import करवा रहे हो goods तो हो सकता है कि आपका transaction जो है वो foreign currency में हो रहा हो. अगर आप अमेरिका जैसी कोई country के साथ में deal कर रहे हो तो अमेरिकन बंदा कहता है नहीं नहीं मुझे तो USD लगेगा, I am not going to take your currency, Indian currency. In fact आज कल तो reverse के theory है, आजकल लोग US डॉलर्स मैंडेटरीली बोल देते हैं. पहले होता था इंडियन करेंसी या US डॉलर दोनों चलेगा, बट आजकल US डॉलर मैंडेटरी कहते हैं, क्योंकि US डॉलर इज वेरी स्ट्रॉन्ग अगेंस्ट द रूपी और उसका वैल्यू बढ़ते रहता है, एंड दैट्स व्हाई पीपल बाय इट इन द फॉरेन करेंसी. तो अगर आपको फॉरेन करेंसी में पेमेंट करनी पड़ेगी तो यू नीड टू टेक द क्लियरेंस फॉर दैट. अगेन आई एम सेइंग दिस यू हैव टू डू व्हेन यू आर डूइंग द which product that abha I gave you the example of arms and ammunition. Such kind of product generally require that quota to be cleared first. All right, ha. So I was mentioning ki jab aap US dollar currency mein deal karte ho to again business ke liye jab deal karoge tab clearance hona zaruri hai. There is an act called as foreign exchange management act, FEMA. उस फेमा एक्ट के अंदर आपको क्लियरेंस लेके रखना पड़ता है फ्रॉम द आरबीआई. देयर इज अ प्रोसीजर, ऐसा नहीं कि आप मतलब आपका बहुत बड़ा चक्कर होता है, देयर इज अ प्रोसीजर. ऑनलाइन होता है आजकल, घर बैठे सब कुछ. सो क्लियरेंस के लिए आपको पर्सनली आरबीआई के गवर्नर से मिलना पड़ेगा, सर मेरा $5,000 का कंसाइनमेंट आ रहा है, प्लीज क्लियर कर दो, एंड शक्तिकांत दास इज साइनिंग ऑन दैट, नथिंग ऑफ दैट कैन प्लीज. RBI governor has lot to do, he is not going to sign these kind of documents. There is a procedure being set for that, and within that you can get the clearance. That's a normal procedure, self-assessment kind of procedure hota hai. Then you place the order with them that ki humko ye product chahiye, aap ye product hamare tak bhijwa do, par wo bande ko tum par bharosa kaise aayega. So for that purpose you issue a letter of credit to them. You give a letter of credit by which, जैसे हमने परचेज किया था, जो सर जैसे हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे थे तो सामने वाले से हम लोग लेटर ऑफ क्रेडिट ले रहे थे, उसी तरह से जब हम परचेज कर रहे हैं तो हमें लेटर ऑफ क्रेडिट इशू करना पड़ेगा. Our bank will issue a document called as letter of credit, wherein they are giving a kind of guarantee, they are giving a kind of assurance that we will be honoring our dues, and if we don't honor the dues, then our bank will be honoring those dues. तो इससे वो जो एक्सपोर्टर है फॉरेन कंट्री का, उसको कॉन्फिडेंस आ जाता है कि वो अपने गुड्स यहां पे भेज सकता है. राइट, सो फॉर दैट पर्पस देयर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ लेटर ऑफ क्रेडिट. सो वंस यू हैव ऑर्डर्ड द गुड्स ऑफ फॉर इंपोर्ट, यू विल बी रिक्वायर्ड टू इश्यू द लेटर ऑफ क्रेडिट. देन यू अपॉइंट द सीएचए. हमने लास्ट टाइम जब एक्सपोर्ट डिस्कस किया था तब भी सीएनएफ एजेंट नाम की कंसेप्ट आई थी, तब वो सीएनएफ एजेंट आपके गुड्स क्लियर करवा के वो शिप तक पहुंचवाता था. अब ये सीएनएफ एजेंट जो है, जिसे हम लोग सीएचए कह रहे हैं, सीएचए इज व्हाट, पिछले वाले लेक्चर में कहा था मैंने, चाह नहीं, चाह की चाह सबको है, दैट इज कस्टम्स हाउस एजेंट. डू यू रिमेंबर दैट?
CHA कस्टम्स हाउस एजेंट, मैंने पिछले वाले लेक्चर में लिखवाया था. So this customs house agent need to be appointed. Why you need to appoint the customs house agent or CHA is you are not able to clear the goods every time. आपका जब कंसाइनमेंट आएगा, सपोज आपका मुंबई पोर्ट पे, कोची पोर्ट पे, चेन्नई पोर्ट पे, ऐसे अलग अलग पोर्ट्स पे या फिर एयरपोर्ट्स पे अगर गुड्स आते हैं, वहां आप कस्टम्स डिपार्टमेंट वालों को वो बिल दोगे, फिर वो आपका डॉक्यूमेंट चेक करेगा कि आपके वही गुड्स पहुंचे हैं या नहीं, फिर उसका क्लासिफिकेशन चेक किया जाता है कि आप जो गुड्स इंपोर्ट करवा रहे हो वो किस कैटेगरी में बैठता है, उसके हिसाब से आपने कितनी कस्टम्स ड्यूटी पे करनी चाहिए, वो आपने कस्टम्स ड्यूटी पे की है या नहीं, ये सारी प्रोसीजर के लिए हमारे पास समय नहीं होता. एंड फॉर दैट पर्पज वी अपॉइंट दिस CNF और CHAs. CNF इज कैरिंग एंड फॉरवर्डिंग एजेंट, द पार्ट ऑफ दैट इज CHA, दैट इज कस्टम्स हाउस एजेंट, जो एक्सक्लूसिवली डेडिकेटेडली सिर्फ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट क्लियरेंस के ही काम करते हैं. राइट, सो यू अपॉइंट द CNF एजेंट एंड यू गेट द शिपमेंट एडवाइस कि वो सामने वाले बंदे ने अगर गुड्स तुम्हारे तक पहुंचा दिए हैं तो यू गेट द शिपमेंट एडवाइस दैट कैन दिस बोथ एजेंट. नो नो, साथे एज आई सेड इट, CHA इज पार्ट ऑफ CNF ओनली, कस्टम्स हाउस एजेंट इज द पार्ट ऑफ CNF एजेंट ओनली. उसको कॉमनली CNF क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग एजेंट कहा जाता है, बट स्पेसिफिकली जब वो डेडिकेटेडली काम करता है फॉर द इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट, इन दैट केस इज कॉल्ड एज CHA. Then you receive the documents. Again, these documents will be coming online to you nowadays. पहले क्या होता था, पहले सच में ये documents mail से आती थी. Mail से मतलब train से नहीं, letter करके, letter बन के आता था. और वो हमारे पास documents पहुंचने के बाद में हम लोग एक document raise करते थे, that used to be called as bill of entry. उसमें हम लोग detail भर के देते थे to the customs department कि हमने क्या goods मंगवाए हैं, उसका क्या क्लासिफिकेशन है, हमारे देश में उस पर क्या कस्टम्स ड्यूटी लगनी चाहिए. ये हमारा डिक्लेरेशन हो गया, दैट डिक्लेरेशन इज कॉल्ड एज बिल ऑफ एंट्री. और ये दोनों डॉक्यूमेंट उठा के, ये बिल ऑफ एंट्री हमको स्पेसिफिकली मिलता था फ्रॉम द पोर्ट, जो पोर्ट का कैप्टन होता था उससे. एंड दैट डॉक्यूमेंट अलॉन्ग विद द बिल, द शिपिंग इनवॉइस एटसेट्रा, वी यूज्ड टू सबमिट टू द कस्टम्स डिपार्टमेंट. कस्टम्स डिपार्टमेंट वुड क्रॉस वेरीफाई एंड कंफर्म कि तुमने कितना कस्टम्स ड्यूटी पे करना चाहिए, देन यू वुड पे द कस्टम्स ड्यूटी ऑन दैट, और उसके बाद यू विल बी अलाउड टू टेक द गुड्स फ्रॉम द कस्टम्स अथॉरिटीज, दैट इज द पोर्ट. अब ये प्रोसीजर जो है, इसको सारी प्रोसीजर को ऑनलाइन कर दिया गया है. यू सबमिट एन ऑनलाइन बिल ऑफ एंट्री, द कस्टम्स डिपार्टमेंट इश्यू अ काइंड ऑफ नोट ऑन दैट कि तुमको कितना कस्टम्स ड्यूटी पे करना है. यू क्लिक ऑन दैट, यू पे द कस्टम्स ड्यूटी, एंड वंस यू पे द कस्टम्स ड्यूटी यू ऑटोमेटिकली गेट अ डिलीवरी ऑर्डर दैट नाउ यू कैन गेट द गुड्स क्लियर्ड फ्रॉम द पोर्ट. दैट यू शो टू द पोर्ट ट्रस्ट अथॉरिटीज, जिनके पास वो गुड्स अनलोडेड होते हैं. हर पोर्ट पे एक कस्टम्स एरिया होता है, आप जो कुछ भी गुड्स इंपोर्ट करवाते हो वो कस्टम्स एरिया में रखे जाते हैं, और उस कस्टम्स एरिया से आपको गुड्स जब उठाने होते हैं उसके लिए आपको वो डिलीवरी ऑर्डर की जरूरत होती है. सो यू गिव दैट डिलीवरी ऑर्डर टू दैट कस्टम्स पोर्ट, कस्टम्स एरिया, एंड देन यू गेट द गुड्स क्लियर्ड फ्रॉम द कस्टम. एंड देन ऑफकोर्स, अब जब पोर्ट ने आपके गुड्स अनलोड करवा के अपने पास रखे तो ये कोई फ्री फंड में तो सर्विस नहीं दे रहे. For that, they will be levying certain charges which are called as port trust dues. ये हम लोग ship से आए हुए goods की बात कर रहे हैं. उसी तरह से अगर airport पे भी goods आए हैं, import do we do banking or barter system? We give them money or the things. Of course, we have to give money, Sanskruti. In nothing, in no situation, people would be accepting the barter. Nowadays, everyone accepts only money and money. क्योंकि बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया. Because what happens is when you do barter, in that case valuation becomes a very difficult task. And that's why it's always better to deal into the uni, common kind of currency,
common kind of unit of measure, that is what we call as currency. That's why everything is dealt with in currency. Huh. So you have to pay off the port trust duty, your dues. You have to pay the customs duty. You have already done that. If there is any kind of insurance for transit of goods, you have to pay that insurance premium. Kyunki, suppose I am located at Aurangabad. The goods have been unloaded at Mumbai. अब मुंबई से औरंगाबाद जब गुड्स ट्रांसपोर्ट होंगे तो उसमें ट्रांजिट में अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो उसका भी तो रिस्क है ना. सो टू अवॉइड दैट रिस्क देयर इज अ इंश्योरेंस टेकन कॉल्ड एज ट्रांजिट इंश्योरेंस. सो यू हैव टू पे दैट ट्रांजिट इंश्योरेंस प्रीमियम. यू हैव टू मेक द फ्रेट पेमेंट. फ्रेट पेमेंट मतलब जो प्लेस ऑफ पोर्ट टू द प्लेस ऑफ गोडाउन, प्लेस ऑफ वेयर हाउस, यहां तक के गुड्स पहुंचाने के लिए जो खर्च आया, दैट फ्रेट पेमेंट हैज टू बी डन. एंड देन आफ्टरवर्ड यू विल ऑफ कोर्स बी रिक्वायर्ड टू डू द एक्सपोर्टर्स पेमेंट, क्योंकि उस बेचारे ने गुड्स अपने पास आपके पास भेज दिए तो उसको पैसा तो देना पड़ेगा ना. राइट. सो दिस इज द होल प्रोसीजर रिलेटेड टू द इम्पोर्ट ऑफ गुड्स फ्रॉम द प्लेस आउटसाइड इंडिया टू इंडिया. प्लीज अंडरस्टैंड, एज आई सेड अर्लियर ऑल्सो, do not try to link this only to the procedure which is given in the customs act. The link in the transport charges, trade payment is nothing but transport charges. Gautami, jo tumhare goods transport hue hain uske liye tumko charges pay karne padenge. Nahi, if you have got the goods CIF, that is cost, insurance, freight included, then in that case you don't pay the freight amount separately. But if those goods have come FOB, that is free on board, in that case, you will be required to pay the freight, transport, insurance charges, etc. Did you get that? Us din maine bataya tha aapko, likh lo ek bar wapas. CIF is cost, insurance, freight. Is cost, insurance, freight, comma, In this case, the invoice of goods include the freight and insurance of the goods. The freight and insurance of the goods. That is, importer does not pay it separately. That is, importer does not pay it separately. Importer does not pay it separately. Next line, write down. FOB. Means free on board. Next line, under that, write down. In this case, the freight and insurance for transport of goods, in this case, the freight and transport on import of goods, freight and insurance on transport of goods is payable by the buyer. आज के लेक्चर का लिंक ना मैं ग्रुप पे डालेगा, सो दैट अदर्स हु हैव नॉट अटेंडेड टुडे सेशन, दे विल बी रियलाइजिंग दैट व्हाट दे हैव मिस्ड टुडे. वेल, सो दिस इज अबाउट द प्रोसीजर रिलेटेड टू इंपोर्ट. द रेस्ट ऑफ द पार्ट इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. इवन आफ्टर दैट, इफ यू हैव गॉट एनी काइंड ऑफ डाउट, यू कैन जस्ट कम बैक ऑन दैट, देयर इज नो प्रॉब्लम. सो आई एम नॉट रीडिंग दैट होल टेक्स्ट इन दैट.
and trying to explain on that. The last part that we have to cover in that is the entry port. Entry port means what? That you are importing as well as exporting the same goods. You have imported for the purpose of export, or you have imported for use in the production of the goods, which will be ultimately exported to a country outside India. In such case, the dealing that you did will be called as entry port. For different goods, there will be different process. No, there will not be different process. The procedure of import will remain same. Sanskruti, the procedure of import will remain same. But the customs duty on that, or the kind of procedure for importing from, some of the goods can come through ship, some of the goods have to come by air. Why? Because it's not because of the connectivity, it is because of the nature of that product. Like if those are perishable products, you want those goods to be reaching to your place at a faster pace. So in that case, you may buy those goods through the air. But when you are buying some goods through air, there's a huge cost on that. Why majority of the import and export happen through the ship, through the water, is because it is the cheapest mode of transport. Ye hame fifth standard mein sikhaya gaya tha. That water is the cheapest mode of transport. Kyunki us pe hame koi rasta nahi banana padta hai. उस पे हमें कोई लाइट्स नहीं लगानी पड़ती है, वो जिस तरफ फ्लो होता है उस तरफ निकलते जाता है, एंड दैट्स व्हाई दैट इज द चीपेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, राइट? प्रथमेश इज आस्किंग व्हाट इज एनआरई एंड एनआरओ अकाउंट्स. प्रथमेश, दीज आर रिलेटेड टू द अकाउंट्स ऑफ द नॉन रेसिडेंट इंडियंस, एनआरआईज. ये बैंक अकाउंट्स होते हैं. We will not talk about that at this point in time because there is a separate discussion required. There are multiple types of such accounts. NRE, NRO, FCNR, there are multiple kind of accounts. So that's a different concept. We'll be leaving that part for the time being aside. All right? Kabhi agar mauka mila to jarur samjhaunga main ye sare ke sare type of account. The last part that we have to talk about in this chapter is the entry port. I'll just refer through that. As I said, aapne agar koi goods import kiye hain aur wahi goods aap export karne wale ho, ya fir आपने गुड्स इंपोर्ट किए हैं जिनको आप यूज करने वाले इन द प्रोडक्शन ऑफ सर्टेन फिनिश्ड गुड्स, एंड दोस फिनिश्ड गुड्स विल बी गेटिंग एक्सपोर्टेड, देन योर एक्टिविटी विल बी कॉल्ड एज एंट्री पोर्ट. यू आर नॉट बाइंग इट फॉर द कंजम्पशन विद इन योर कंट्री, यू आर बाइंग इट फॉर सेल विद इन सेल टू सम अदर कंट्री. ऑलराइट, द टर्म एंट्री पोर्ट हिस्टोरिकली रेफर्ड टू अ सी पोर्ट और वेयरहाउस वेयर द गुड्स वुड बी इंपोर्टेड फॉर स्टोरेज और प्रोसेस बिफोर री एक्सपोर्ट. It also refers to the practice of re-exporting the goods with or without processing or repackaging them again. It is mainly used to refer to duty-free. It is not duly. There is a typing error there. It is not duly-free. It is duty-free. D-U-T-Y. Duty-free means what? आप import कराओगे, import की duty नहीं pay करोगे, क्योंकि आपने आपके customs department को पहले से कह दिया, भाई ये मैंने घर के लिए लिया ही नहीं है. घर के लिए मतलब आई एम नॉट इम्पोर्टिंग इट फॉर इंडिया, आई एम इम्पोर्टिंग इट फॉर द पर्पज ऑफ री एक्सपोर्ट. तो अभी मैं तुमको ड्यूटी दू, कस्टम्स ड्यूटी पे करूं, और फिर जब री एक्सपोर्ट करूंगा तब तुमसे ड्यूटी ड्रॉबैक करूं, ये टाइम पास कौन करे? यू कैनॉट कॉल दैट एज टैक्स फ्री. देर इज अ डिफरेंट कंसेप्ट समृद्धि. टैक्स फ्री इज अ डिफरेंट कंसेप्ट ऑल्टुगेदर. टैक्स फ्री मीन्स व्हाट? ऑन व्हिच देर इज नो टैक्स टू बी लेविड एट ऑल. And duty-free means what? That you have purchased, you have acquired, you have imported, but you are not paying the duty at this point in time because you are going to re-export it. Tax-free का मतलब क्या होता है कि उस पर ड्यूटी लगेगी ही नहीं. और ड्यूटी फ्री का मतलब क्या होता है? आपके प्रोडक्ट पे ड्यूटी लग सकती है, पर जब तक आप चाहो तब तक आप ड्यूटी नहीं पे करोगे. That's what is called as duty-free warehousing. There is a concept called as bonded warehouse, जहां पे हम लोग गुड्स रखते हैं. बॉन्डेड मतलब हमने एक बॉन्ड साइन करके दिया होता है कि जब भी हम लोग ये गुड्स हमारे कंजम्पशन के लिए, मतलब इंडिया में बेचने के लिए क्लियर करेंगे, तब हम इस पे ड्यूटी पे करेंगे. Till that point in time, it is called as duty free. हाँ, जो आपके एयरपोर्ट्स पे ड्यूटी फ्री शॉप्स होते हैं ना, एयरपोर्ट्स पे या फिर सी पोर्ट्स पे जो ड्यूटी फ्री शॉप्स होते हैं, those are this category.
क्योंकि वो कस्टम्स एरिया के अंदर ही बने होते हैं, एयरपोर्ट के अंदर ही बने होते हैं, इसलिए वहां पे उनको किसी भी तरह की कस्टम ड्यूटी इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगती है. दैट्स व्हाई दे कॉल देमसेल्फ्स इज व्हाट ड्यूटी फ्री शॉप. ऑलराइट ओके. एट एंट्री पोर्ट द गुड्स डू नॉट फेस एनी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ड्यूटी, क्योंकि जो वही गुड्स आप इंपोर्ट कर रहे हो और उसी को एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो कस्टम्स डिपार्टमेंट वाला बंदा क्या कहता है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, तुम्हारे पास देखो, बट इसको तुम अगर इंडिया में लेके गए तो तुमको उस पर कस्टम्स ड्यूटी पे करना पड़ेगा. So you are given a boundary, you are given a line. You cannot cross this line. If you cross it, pay the duty. If you don't cross it, re-export it, no problem. That procedure is what we call as entry port. मतलब वो बाहर के बाहर गुड्स चले गए, इंडिया के अंदर पहुंचे ही नहीं. Such goods, such activity is called as entry port. Am I clear for everyone? So with this, we finish up our chapter number 2. Now we'll be meeting after Diwali. Homeworks are 2. Okay. One, you have to make the charts and mnemonics of chapter 2. And second, you have to do the writing practice and you have to keep sending me. Main na roz report bhejne wala hai tumko WhatsApp group pe. Kisne kisne bheja aur kisne kisne nahi bheja. Bheju na aisa? Nahi, parents group pe bhejega main. फिर इमीडिएटली प्रेशर बढ़ेगा. एनीवेज आई एम नॉट गोइंग टू डू एनीथिंग ऑन दैट ऑफ दैट काइंड बिकॉज आई नो सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी इज द बेस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी. राइट, सो टेक इट ऑन योर सेल्फ एंड डू इट. अ वेरी हैप्पी दिवाली, एंजॉय योर दिवाली अलॉन्ग विद स्टडीज. राइट, सी यू आफ्टर 18th November. थैंक यू ऑल. बाय सर.